हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल स्टिच विद सुष्मिता पे। आज हम बोट नेक बनाना सीखेंगे। इसके लिए मैंने बुकरम ले लिया। पहले हम बुकरम पे कटिंग करेंगे, बाद में हम कुर्ती पर लगाएंगे। यहाँ से हम 4 इंच लेंगे। चौड़ाई होती है जो गले की, वो हम 4 इंच लेंगे। यहाँ से भी मैं 4 इंच ही लूँगी। यहाँ से थोड़ा सा तिरछा निशान लगाएंगे ऐसे करके। ऐसे देखिए, यहाँ से हम ऐसे गोलाई करेंगे, बिल्कुल यहाँ से सीधी नहीं करेंगे, यहाँ से थोड़ी सी ऐसे तिरछी करेंगे। ठीक है, यहाँ से सीधी नहीं देंगे, बिल्कुल इसकी कटिंग कर देंगे। देखिए, ये हमारा गला कट गया। अब हम इसे कपड़े पर जोड़ेंगे। ठीक है, देखिए इसको हमने कपड़े पे जोड़ लिया। अब हम इसको कुर्ती पर लगाएंगे ऐसे करके। बीच का निशान लगा लेंगे ऐसे, और ऐसे इधर भी लगा लेंगे। ठीक है, अब हम इसे कुर्ती पर लगाएंगे, तो कुर्ती पर भी बीच का निशान कर लेंगे हम। और एक बात और कि जब भी हम बोट नेक बनाते हैं तो हमें सूट का जो तीरा होता है वो आधा इंच ज़्यादा लेना होता है। जैसे हमारा यहाँ पे 6.5 इंच लेती हूँ मैं इसका, बट ये मैंने हाफ इंच ज़्यादा लिया है। यहाँ पे मैंने 7 इंच लिया है। ठीक है, इससे खिंचाव नहीं होता गले में फिर। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे।